नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सदाशिव यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बता दूं, अपन जो वीडियो शूट करते हैं उसमें क्या होता है कि अपनी वॉइस जो है उसके बैकग्राउंड में नॉइस आती है, एक मतलब हवा कुछ भी, मतलब तो वो जो आवाज़ आती है उसको अपन कैसे हटाएं, उसके लिए हम आपको बताते हैं। कुछ नहीं करना, प्ले स्टोर पर एक आपको मैंने इंस्टॉल कर रखा है ऑलरेडी। मैं बस आपको बताना चाह रहा हूँ जो ऐप है, वाई टी क्रिएटर है ना। वाई टी क्रिएटर ये वाला ऐप आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करें। प्लस वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको जो वीडियो का मतलब नॉइस हटाना है उस वीडियो को गैलरी से सिलेक्ट कर लें। जैसे कि अपन है ना इस वाले वीडियो की नॉइस हटाते हैं, है ना। कुछ भी नहीं करना, सिंपल तरीके से इस टाइप से आ जाएगा। इसको अब आप इसकी वॉइस सुने। नमस्कार नमस्कार दोस्तों, दोस्तों, आप आप सभी का सभी का बहुत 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 ठीक है ना। इसमें इतना सारा मतलब ये गाड़ी जो निकल रही है उसका सायरन वगैरह आ रहा है, ये सब बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, मतलब एकदम बढ़िया तरीके से वॉइस बन जाएगी, है ना। अब इस पे अपन ने क्लिक करने के बाद ये आएंगे अपन, तो कुछ भी नहीं करना, बस एक क्लिक में ही ऑडियो कंप्लीट हो जाएगा। ये ऑडियो क्लिप जो लिखा हुआ है इस पे आपको एक क्लिक करना है बस। ऑडियो क्लिप ऑफ रिमूव बैकग्राउंड, ये देखो। बहुत स्वागत है फिर से हमारे नए नए यूट्यूब यूट्यूब चैनल चैनल पर, पर, जो जो कि कि ये आपकी नया नया नहीं नहीं बहुत बहुत पुराना पुराना है। कंप्लीट हो गई है ना। अब इसको कुछ नहीं करना, सिंपल इधर जाना है और बस इसको है ना ये स्टैंडर्ड में एक्सपोर्ट कर देना है। ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी, बहुत ही यूं हो जाएगी, मतलब चुटकियों में, पता भी नहीं चलेगा आपको ये आपकी अपलोड हो गई है। बस इसको आप शेयर भी कर सकते हो, इसको अपलोड भी कर सकते हो, डायरेक्ट यूट्यूब पे भी अपलोड कर सकते हो। इसको अपन है ना किसी भी फोल्डर में फाइल में जाके इसको सेव कर देंगे। ये अपनी क्लिप सेव हो गई, स्किप कर दो या कुछ भी कर दो, सेव। दोस्तों, कैसी लगी आपको जानकारी? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।